अरे पंडित जी कुत्ते का पकड़ क्यों खड़े हो? कौन बोला कुत्ता, कौन बोला? ये भागी की चाबी है। मतलब ये कि इसका बायां कान पकड़ के जो मांगो वो मिल जाता है। अरे पंडित जी मुझे मांगने दो। अरे बेटा छोड़, पहले हमें मांगने दो। तो पहले मैं मांगूंगा। अरे पहले मैं मांगूंगा। तुम बेटे हो, तुम्हारा बाप है, पहले बाप को मांगने दो। तुम ही मांग लो। हाँ पंडित जी। हाँ। अरे पंडित जी भाग क्यों रहे हो? अरे उसको पकड़ के रखो, वो पागल कुत्ता है, वो